हाय गाइस, मैं आ चुका हूँ आज आप लोगों के साथ ली टॉयज़ गन P689 की अनबॉक्सिंग करने। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। ये रही हमारी पिस्तौल ली टॉयज़ P689 गन। ये कैसे चलता है मैं आपको दिखाता हूँ। इसको ऐसे खींचते हैं और ऐसे एकदम रियल जैसे काम करती है और ये ऐसे निकलता है। इसमें ये बबल्स डालते हैं, जो कि मैं अभी ओपन नहीं कर रहा। ये बबल्स को इसको ऐसे करके इसमें बबल्स डाल देते हैं। उसके बाद से ऐसे इसको फिट करके क्लियरली ऐसे खींचते हैं और फिर खींच के आया। ओके गाइस, बाय। अब अगली वीडियो में मिलते हैं। बाय।